हाय फ्रेंड्स, आज हम आपको सिखाने वाले हैं वेस्पा के अंदर इंजन ऑयल को किस तरीके से चेंज करें। सो आप देख रहे हैं ये एडवाइस। मेरा नाम है समीर। सो लेट्स स्टार्ट अबाउट। सब्सक्राइब कीजिए ये एडवाइस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। तो वेस्पा के अंदर इंजन ऑयल को डाउन करने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा क्लच की साइड। उसके बाद में आपको चाहिए 24 की बीट। तो 24 की बीट से आप इस ड्राई बोल्ट को ओपन कर लीजिए। तो जैसे ही आप ड्राई बोल्ट को ओपन करेंगे आपका सारा इंजन ऑयल बाहर आ जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सारा इंजन ऑयल निकल रहा है। तो इंजन ऑयल को निकलते ही आपको इसके अंदर का ऑयल फिल्टर निकालना है। इस तरीके का ऑयल फिल्टर रहेगा। तो आप देख सकते हैं ऑयल फिल्टर को भी निकाल लीजिए। आपको 10 से 15 मिनट तक आपकी बाइक को रुका देना है, जैसे कि सारा इंजन ऑयल इसका निकल जाए बाहर। तो आप देख सकते हैं सारा इंजन ऑयल निकल चुका है। आपको 10 से 15 मिनट तक आपकी बाइक को वैसे ही खुला छोड़ना है, जैसे कि इसका सारा इंजन ऑयल निकल जाए। तो आपको पुराना इंजन ऑयल जब तक पूरा नहीं क्लीन से निकलता नया इंजन ऑयल नहीं लगाना है। उसके बाद में ऑयल फिल्टर को क्लीन कर ड्राई बोल्ट में लगा दीजिए। लगाने के बाद में ड्राई बोल्ट को फिट कर दीजिए। तो ड्राई बोल्ट को आप हाथ से थोड़ा सा टाइट कर लीजिए। हाथ से टाइट करने के बाद में आपको चाहिए 24 की रिंग, या फिर आप 24 की बिट से भी टाइट कर सकते हैं। तो 24 की रिंग से भी आप आराम से टाइट कर सकते हैं इजीली। तो आप देख सकते हैं टाइट हो चुका है। टाइट करने के बाद में आप ड्राई बोल्ट को एक वेस्ट से या फिर कपड़े से साफ़ कर लीजिए, क्योंकि इसमें से ऑयल निकलता रहेगा, आपको पता नहीं चलेगा ये लीकेज हो रहा है या फिर वो पुराना इंजन ऑयल निकल रहा है। उसके बाद में आप आ जाइए इस साइलेंसर की साइड। साइलेंसर की साइड आने के बाद में आप इस ऑयल डालने की गेज को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद में आपको चाहिए एक पनल से आप इसमें इंजन ऑयल डाल दीजिए। मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ 20W40, जैसे कि हमेशा मैं इस्तेमाल करता हूँ शेल का। तो चलिए अब हम इसको लगा देते हैं। इसके अंदर डालते हैं अभी वेस्पा के अंदर। तो इसके अंदर आपको लगाना होगा 700 ml, जो शोरूम वाले कहते हैं। तो आप इसमें लगाइए 750 ml इंजन ऑयल। तो लगाने के बाद में इसके गेज को क्या आपको लगा दीजिए। तो जैसे कि आप समझ चुके होंगे वेस्पा के अंदर इंजन ऑयल को किस तरीके से चेंज करना है। आपका कोई भी सवाल रहता है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर सकते हैं। तो एंड आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आप हमारे चैनल पर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, खुदा हाफिज़।